हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या लेवल 2 की 4 अर्थक्वेक स्पेल्स लेवल 11 वॉल्स को डिस्ट्रॉय कर सकती है कि नहीं। तो दोस्तों ये रियल सर्वर है, कोई प्राइवेट सर्वर नहीं है। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम सर्च करेंगे अटैक के लिए। और दोस्तों इस बीच में आप सभी को एक बात बताना चाहूँगा कि आप अपनी अर्थक्वेक स्पेल को लास्ट में अपग्रेड कर दे। पहले लेवल 2 तक कर ले और फिर जब आप टाउन हॉल लेवल 9 पे आएँ तो पहले सब डार्क एलिक्सर अपग्रेड कंप्लीट कर लें। फिर उसके बाद अगर आपको मन है तो इस ज़रूरी नहीं, अगर आपको मन है तो आप अपनी वॉल्स अर्थक्वेक स्पेल को लेवल 4 तक ले आ सकते। जैसे कि आप देख पा रहे हो दोस्तों, हम लोग एक बेस पे लैंड हो चुके हैं जिसकी वॉल्स लेवल 11 की हैं 2-4। चलिए उसी पे चारों के चारों अर्थक्वेक स्पेल देखते हैं। लेट्स स्टार्ट 3-2-1। तो दोस्तों अब हम अटैक करेंगे 1-2-3-4। ओ माय गॉड, जैसा कि आप देख पा रहे हो दोस्तों कि सारी की सारी वॉल्स डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं। और ये लेटेस्ट है, क्लैन गेम्स पे चल रहा है, लेटेस्ट सर्वर पे, ओरिजिनल सर्वर पे चल रहा है, कोई प्राइवेट सर्वर नहीं है। तो दोस्तों दिस इज़ इट फॉर टुडेज़ वीडियोज़। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। एम रखते हैं 20 लाइक्स का। दोस्तों मैं जानता हूँ स्टार्टिंग के लिए बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम सभी ये कर सकते हैं अगर आप सभी का प्यार मिलता रहे। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है या फिर अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बाय बाय।